टाटा टियागो क्लच प्लेट साउंड प्रॉब्लम। तो गाइस क्लच दबाने पर एक टक टक करके साउंड आ रहा है, तो आप इसको जरूर नोटिस करना। मैं वीडियो चला देता हूँ। टाटा टियागो कार में इस टाइप की आवाज आ रही थी गाइस, जैसे कि आपने सुनी क्लच दबाने पर। एंड गाइस जो कि पेट्रोल इंजन है ये। एंड गाइस मैं इसका गियरबॉक्स खोल लिया हूँ। आप देख सकते हैं ये इसका बुश है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये बुश है जो कि चिमटे के अंदर चलता है गाइस। तो गाइस ये हमारा चिमटा है, इसके अंदर ये बुश चलता है। और ये गाइस इसके अंदर ना मतलब गटक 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 करके आवाज आ रही थी। तो गाइस मैं आपको पहले क्लच प्लेट दिखा देता हूँ, जो कि मैं इसके अंदर सारा सामान ओरिजिनल डालूंगा। एंड गाइस आप देख सकते हैं ये इसका बुश है, जो कि मैं नया मंगाया हूँ चिमटे का, जो कि क्लच बेरिंग दबाता है हमारा। एंड ये बुश है जो कि नीचे का बुश का पूरा कट चुका था चिमटे का गाइस, और ये गड़क गड़क करके आवाज कर रहा था। ये आप देख सकते हैं इसका पुराना बुश, जो कि इसके अंदर चाल आने के कारण तो गाइस प्लेन रोड पे भी आवाज आ रही थी गाड़ी के अंदर, जैसे कि सस्पेंशन वगैरह में से आवाज आती है। एंड गाइस आप देख सकते हैं ये हमारी क्लच प्लेट है टाटा की न्यू, जो कि गाइस ये कार हमारी 50,000 के लगभग किलोमीटर चल चुकी है। एंड इसकी कस्टमर बोल रहा है कि क्लच प्लेट भी आप चेंज कर दो, जो कि डाउन हो चुकी है क्लच प्लेट, तो इसकी क्लच प्लेट में चेंज कर दूंगा। एंड अभी आप देख सकते हैं गाइस ये जो हमारी प्रेशर प्लेट है, आप प्रेशर प्लेट को ध्यान करो। एंड ये भी हमारी जो है ओरिजिनल टाटा की डालूंगा मैं। एंड प्रेशर प्लेट भी गाइस इसकी हार्ड होने के कारण गाइस क्लच बिल्कुल भी स्मूथ नहीं दब पा रहा था, प्रेशर प्लेट हार्ड होने के कारण। तो गाइस आप देख सकते हैं ये इसका जो ही चिमटा है, और चिमटे के गाइस ये डी बूस्ट बोलते हैं इसके। तो गाइस ये बूस्ट मैं इसके चेंज करूंगा। एंड गाइस इसके कारण गाड़ी के 70-80 की स्पीड में तो बबलिंग आ रही थी गाड़ी के अंदर। और आप देख सकते हैं जो कि ये टाटा के ओरिजिनल डी बूस्ट है, इसको भी मैं चेंज करूंगा गाइस, टाटा के डाल रहा हूँ इसके अंदर ओरिजिनल। एंड गाइस आप देख सकते हैं ये ग्रीस का पाउच है, इसको अच्छे से लुब्रिकेट करके मैं इसके सस्पेंशन के बुश को फिट कर दूंगा। एंड गाइस कैस्ट्रोल का ओरिजिनल गेयर ऑयल डालूंगा इसके अंदर, जो कि 2 लीटर गेयर ऑयल डालेगा गाड़ी के अंदर। तो गाइस आप देख सकते हैं ये इसका फ्राइवल है, फ्राइवल पे अच्छे से रेकमाल मार के मैं इसकी क्लच प्लेट फिट कर दूंगा। एंड क्लच प्लेट फिट करने के बाद गाइस हम प्रेशर प्लेट के साथ इसकी जो फ्राइवल साइड लिखी हुई होती है क्लच प्लेट पे, वो फ्राइवल की साइड लेनी है। एंड गाइस हमें उसके बाद में क्लच प्लेट की प्रेशर प्लेट फिट करूंगा। एंड गाइस आपको वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, अगर आप यहाँ तक वीडियो तक देख रहे हो। एंड गाइस आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, तो आपका दिल से धन्यवाद। एंड गाइस आप देख सकते हैं जो कि इसका क्लच पेंडल को मैं फिट करूंगा। एंड गाइस डुप्लीकेट करके अच्छे से, जिससे कि इसके अंदर अन्य बुश डालूंगा इसके, जो कि आवाज़ वगैरह यही ज़्यादातर कर रहा था इसके। एंड गाइस जी बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आए। एंड गाइस आप देख सकते हैं जो कि मैंने इसके अच्छे से फिटिंग करूंगा, इसकी क्लच बेरिंग वगैरह सब कुछ इसके अंदर लगा के चेक करूंगा। तो गाइस आपको क्लच बेरिंग में इसका दिखा देता हूं, जो कि टाटा का ओरिजिनल क्लच बेरिंग है, आप देख सकते हैं ब्रांडिंग के साथ में। एंड इसको टॉप अप कर दिया है गाइस मैंने इसके अंदर, और इंजन में फिटिंग कर दूंगा। आप इसकी आवाज़ भी सुन सकते हैं, कार के अंदर आवाज़ है या नहीं क्लच दबाने पर। गाइस मैं ले रहा हूँ टाटा टियागो की का फाइनल टेस्ट ड्राइव। तो इसकी मैं टेस्ट ड्राइव ले रहा हूँ टाटा टियागो की। हमारा क्लच की प्रॉब्लम तो बिल्कुल सॉल्व हो चुकी है। एंड गाइस इस कार के अंदर शिकायत थी गाड़ी के अंदर बबलिंग की। एंड बबलिंग वगैरह चेक करूंगा गाइस इसकी 70-80 की स्पीड में भगा के गाड़ी को, तो इसके अंदर बबलिंग है या नहीं है गाइस, कितना हमारा काम सक्सेस हुआ है। तो मैं गाइस इसमें आपको बिल्कुल सच बात बताऊंगा वीडियो के अंदर, ऐसा नहीं कि बढ़ा चढ़ा के मैंने आपको बता दी। तो गाइस इसकी जो है बिल्कुल बबलिंग सट आउट हो चुकी है गाड़ी की, और बबलिंग बिल्कुल भी नहीं है। मैं इसकी स्पीड आपको दिखा देता हूँ। अच्छे से मैंने गाड़ी भगा रखी है गाइस। अगर गाड़ी जो ना बिल्कुल कप आ रही थी पहले, पर अब गाड़ी के अंदर बिल्कुल भी हल्की फुल्की भी बबलिंग नहीं है, और गाड़ी की प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो चुकी है। वीडियो को जरूर लाइक करना।